Hello students, good morning to all. Today we will start section 2, the sweet sound of success of unit 2, learning is fun. In this chapter, writer is discussing about the different talent of students. इसमें बताया गया है कि किस तरह से अलग अलग टाइप के टैलेंट्स जो हैं स्टूडेंट्स में होते हैं और उनको किस तरह से बाहर लाने की जरूरत होती है. तो बेसिकली दिस चैप्टर इज रिटन बाय नंदिनी नायर और इसमें उन्होंने स्टूडेंट्स की कुछ क्वालिटीज के बारे में यहाँ पर हमें बताया है. Every child has some talent. It needs a good teacher like Mrs. Rajan to spot the talent and encourage the child. हर स्टूडेंट के पास कुछ न कुछ टैलेंट होता है. उसे एक अच्छे टीचर की जरूरत होती है जो कि उस टैलेंट को बाहर लाए, जो कि उसके उस टैलेंट को बाहर लाए और उसको एनकरेज करे. तो देखिए इस स्टोरी में इसी तरह की एक स्टोरी है, इंटरेस्टिंग स्टोरी है. Let's clap for Ali, Mrs. Rajan said, for telling us such a lovely story. अली के लिए क्लैप करिए, मिसेस राजन ने कहा, क्योंकि इसने हमें बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी जो है वो सुनाई है. The class erupted into applause और पूरी क्लास में तालियों की गड़गड़ाहट गूंजने लगी. अली stood beside the teacher. अली टीचर के पास खड़ा हुआ था. स्माइलिंग प्राउडली. अब देखो जब पूरी क्लास आपके लिए क्लैप कर रही है तो प्राउड तो अपने आप फील होता ही है. तो अली को भी प्राउड हो रहा था और वो प्राउडली स्माइल कर रहा था टीचर के पास खड़ा हुआ. As Ali walked back to his seat, people reached out to shake his hand or grin at him. जैसे अली पीछे अपनी सीट पर जाकर बैठा तो सभी लोग जितने भी क्लास के स्टूडेंट्स थे वो उससे हैंडशेक करने के लिए पहुंचे क्योंकि उसने बहुत अच्छा काम किया था और उसकी तरफ मुस्कुराने लगे. Only Rishi sat bent over his notebook, his pencil moving across the page. What a lot of fuss for nothing, he thought scornfully. सिर्फ ऋषि जो था वो इस सब में इन्वॉल्व नहीं था. वो अपनी नोटबुक में अपना कंटिन्यू वर्क किए जा रहा था और उसे ये सब सोच रहा था कि क्या बिना बात के इन लोगों ने बतंगड़ बना रखा है. इतनी छोटी सी बात है कि उसने स्टोरी सुनाई है और सब लोग उसको इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं. His pencil reached across the paper and picture took shape there. और उसकी पेंसिल जो है पेपर पर चलती गई और वहां पर पिक्चर ने शेप ले लिया, एक ड्राइंग ने शेप ले लिया. Ali was there wearing a clown cap and sporting a silly smile. अब वहां पिक्चर में कौन नजर आ रहा था? अली. अली कौन है? जिसने वो स्टोरी सुनाई थी और जिसके लिए पूरी क्लास जो है वो तालियां बजा रही थी. तो उस पिक्चर में अली था wearing a clown's cap, जिसने क्लाउन्स कैप देखा, जोकर जिस तरह की कैप पहनते हैं वो उसने कैप पहनी हुई थी. एंड स्पॉटिंग अ सिली स्माइल और उसके फेस पर सिली स्माइल की फुलिश स्माइल थी. मिसेस राजन was easily identified by her large smile and her short hair sticking to her chin. Rishi grinned at the picture. और मिसेस राजन जो कि उनकी क्लास टीचर थी उसे बहुत इजीली आइडेंटिफाई किया जा सकता था उनकी लार्ज स्माइल से और उनके जो शॉर्ट हेयर थे जो कि चिन से चिपके रहते थे. ऋषि ग्रिन्ड एट द पिक्चर और ऋषि उस पिक्चर को देखकर मुस्कुरा रहा था. यानी उसने जो पिक्चर बनाई थी उसे वो बहुत स्माइलिंग के साथ उस पिक्चर को देख रहा था. मिसेस राजन्स वॉइस वॉश्ड ओवर हिम but Rishi was engrossed in the world of his own creation. मिसेस राजन की आवाज उसे आ रही थी पर ऋषि जो है वो अपने ही क्रिएशन में, अपने ही क्रिएटिविटी में डूबा हुआ था. यानी वो अपनी ड्राइंग को कंटिन्यूअसली कर रहा था. He finished the picture he had been drawing and moved on the next one. उसने वो पिक्चर जो वो बना रहा था उसको कंप्लीट किया और दूसरी पिक्चर बनाना स्टार्ट कर दिया. Dimly he
realized that Mrs. Rajan was discussing the school day and asking for suggestions about what class 6C would do for this special day. और थोड़ा थोड़ा उसे रियलाइज हो रहा था, उसे सुनाई दे रही थी क्लास में जो बात हो रही थी, वो उसे रियलाइज हो रहा था कि मिसेस राजन जो है स्कूल डे के बारे में क्लास से डिस्कस कर रही है और वो क्लास से पूछ रही है कि क्लास 6C स्कूल डे पर यानी एनुअल डे पर क्या करने वाली है. Ali would be sure to do some story writing or storytelling, Rishi thought, while he busy fingers shaded the new picture. अली जब नई पिक्चर बना रहा था तो वो दिमाग में ये सोच रहा था कि अली तो श्योरली कोई ना कोई या तो स्टोरी टेलिंग करेगा या फिर स्टोरी राइटिंग जो है वो करेगा, क्योंकि वो तो हमेशा से यही करता आया है. दिस वन फीचर्ड ऋषि हिमसेल्फ. और अब वो जो नई पिक्चर बना रहा था ना, उसमें ऋषि ने अपने आप को खुद को बनाया, ड्रेस्ड इन अ सुपर हीरोज कॉस्ट्यूम. और वो जो है वो उसने सुपर हीरो की कॉस्ट्यूम पहना हुआ था. रेस्क्यूइंग अ रूम फिल्ड विद स्क्रीमिंग चिल्ड्रन. और वो क्लास में चिल्लाते हुए बच्चों को बचा रहा था. इट वॉज एज ऋषि वॉज राइटिंग 6C ओवर द डोर इन द पिक्चर. और वो जो पिक्चर बनाई उसमें उसने 6C का डोर बनाया और उसके ऊपर उसने मेंशन किया 6C. That he became aware of sudden hush, he looked up and there was Mrs. Rajan. और अचानक से उसे महसूस भी नहीं हुआ, वो अवेयर हुआ वहां पर जो एकदम से शांति छा गई, क्योंकि मिसेस राजन जो है वहां थी. उसने जैसे ही ऊपर देखा तो मिसेस राजन वहां पर थी. मिसेस राजन क्या बोल रही है देखिए उससे, मे आई सी योर नोटबुक ऋषि, क्या मैं तुम्हारी बुक देख लूं ऋषि. मिसेस राजन said pleasantly, but Rishi heard the order in those words and handed the notebook over. मिसेस राजन ने बहुत ही प्लेजेंटली उससे बोला, बहुत ही आराम से उससे बोला, लेकिन ऋषि को उनके उस वर्ड्स में ऑर्डर नजर आ रहा था और उसने उनको वो नोटबुक दे दी. There was a little silence and then Mrs. Rajan said, थोड़ी देर के लिए वहां पर साइलेंस था. मिसेस राजन ने कहा, प्लीज मीट मी आफ्टर द क्लास ऋषि. क्या कहा कि तुम क्लास के बाद मुझसे मिलना. एंड दैट वाज इट. मिसेस राजन वेंट बैक टू द फ्रंट ऑफ द क्लास एंड कंटिन्यूड द डिस्कशन अबाउट द प्ले एंड डांसेस दे वर गोइंग टू पुट अप फॉर स्कूल डे. और इतना होने के बाद मिसेस राजन जो है वापस क्लास में आगे चली गई और वो बाकी के स्टूडेंट्स से डिस्कस करने लगी जो स्कूल डे पे वो लोग प्ले और डांसेस वगैरह करने वाले थे उनके बारे में. बट ऋषि न्यू दिस वाज ओनली द बिगनिंग. पर ऋषि को ये पता था कि ये तो सिर्फ शुरुआत है, यानी आप मिसेस राजन मुझे बहुत डांटने वाली हैं. एंड इट वाज विद अ हैवी हार्ट that he waited in the classroom while everyone else grabbed their bag and raced away. और जब क्लास खत्म हुई तो वो बहुत ही हैवी हार्ट के साथ क्लासरूम में मिसेस राजन के साथ बात करने के लिए वेट कर रहा था, जबकि और सारे स्टूडेंट्स अपने बैग झपटकर वो क्लास से बाहर निकल गए थे. यानी स्कूल ऑफ हो गया था तो सब लोग जा चुके थे और वो सिर्फ मिसेस राजन से बात करने के लिए वहां पर रुका हुआ था. ऋषि knew what was coming. वो जानता था कि अब क्या होने वाला है, क्या हो रहा है. मिसेस राजन would scold him for drawing in class. मिसेस राजन जो है उस पर चिल्लाएंगी क्लास में ड्राइंग करने के लिए. She would talk about how badly he did in his test and exam. और वो उससे बात करेगी कि किस तरह का बैडली उसने परफॉर्म किया है टेस्ट और एग्जाम्स में. She would threaten to call his parents to have a talk with them. और वो उसे धमकी भी देंगी कि वो उसके पेरेंट्स से बात करेंगी, उनको कॉल करेंगी. And somewhere along the way, she would remember that Riya was his sister. और उसी बीच उसको याद आया कि शायद उन्हें ये भी याद आ जाए कि रिया उसकी बहन थी.
The next 10 minutes, अगले 10 minutes तक, Rishi was sure would be spent in telling him how wonderful Riya was. और अगले 10 मिनट तक वो मुझे यही लेक्चर सुनाएंगे कि रिया तो इतनी अच्छी थी, रिया तो इतनी अच्छी स्टूडेंट थी, और वो बताएंगे कि व्हाट अ गुड एंड सिंसियर स्टूडेंट, कि रिया कितनी अच्छी और सिंसियर स्टूडेंट थी. एज इफ ऋषि डिडंट नो एनी ऑफ दीज थिंग्स, जैसे कि ऋषि तो रिया के बारे में कुछ जानते ही नहीं है. अब ये सब सोचते सोचते, थिंकिंग ग्लूमली ऑफ द लेक्चर दैट वेटेड हिम, और वो बहुत ही हैवी हार्ट से, ग्लूमली इट मींस हैवी हार्ट, बहुत ही हैवी हार्ट से उस लेक्चर के बारे में वेट कर रहा था जो कि अब उसको मिलने वाला है. ऋषि वॉक्ड स्लोली टू द फ्रंट ऑफ द रूम, वो धीरे धीरे कमरे में आगे आया, एंड स्टूड इन फ्रंट ऑफ द टीचर, और वो मिसेस राजन के सामने खड़ा हो गया. ऋषि, मिसेस राजन said, मिसेस राजन ने कहा, ऋषि, my class are not really that boring, so I guess you have some other reason for drawing when you should be listening. मेरी क्लास इतनी बोरिंग तो नहीं है कि जब मैं ऐसा मानती हूँ कि और ही कोई रीजन रहा होगा कि जब तुम मुझे सुन नहीं रहे थे और मेरे को सुनने की बजाय ड्राइंग कर रहे थे. एंड बिफोर द सरप्राइज ऋषि could say anything, she went on. और उसे बहुत सरप्राइज हुआ कि ऋषि कुछ और कहता, वो उसकी बात के बारे में जवाब देता, उससे पहले वो और आगे कहने लगी. आफ्टर सीइंग योर ड्राइंग, तुम्हारी ड्राइंग देखने के बाद, आई कैन अंडरस्टैंड दैट यू लव ड्राइंग, मुझे यही बात समझ में आई है कि तुम्हें ड्राइंग करना बहुत पसंद है. यानी उसके अंदर के टैलेंट को मिसेस राजन ने पहचान लिया. So this once I am prepared to excuse you, but she started sternly at him. Only if you promise to never draw in class, and if you promise to get the scenery for our play for the school day. अब मैं तुम्हें सिर्फ एक ही बात पर यहाँ से रिलीज कर सकती हूँ, छोड़ सकती हूँ, तुम्हें माफ कर सकती हूँ कि तुम एक तो नेक्स्ट टाइम से कभी भी क्लास में ड्राइंग नहीं करोगे, प्लस जो हमारा स्कूल डे पे प्ले होने वाला है उसके लिए सीनरी तुम्हें ही तैयार करनी है. अगर तुम ऐसा प्रॉमिस करते हो तो मैं तुम्हें माफ कर सकती हूँ. ऋषि स्टार्टेड एट हर, और ये बात सुनकर ऋषि एकदम से शॉक्ड हो गया. वो उसकी तरफ, उनकी तरफ स्टार्ट करने लगा. लॉस्ट ऑफ हिज वर्ड, वो अपने शब्द जो है उसके मतलब एकदम से वो हक्का बक्का रह गया कि कहीं मैम ने मुझे डांटने की बजाय मुझे ये काम दे दिया, अप्रिशिएट किया मुझे. देन ही नोडेड डम्बली, नोडेड मतलब उसने सिर हिलाया, बिफोर सेइंग यस मैम, यस मैम कहने से पहले. ऋषि डिड नॉट ब्रेक हिज वर्ड्स टू मिसेस राजन. ऋषि जो है मिसेस राजन के वर्ड्स को नहीं तोड़ सकता था. Why would he, वो क्यों ऐसा करता? When he was being asked to draw, जब उसे ड्राइंग करने के लिए कहा जा रहा था. Mrs. Rajan loved his drawing of superhero rescuing the children of class 6. Mrs. Rajan को उसकी वो पिक्चर जो है वो बहुत पसंद आई थी, जिसमें उसने क्लास 6 को बचाते हुए जो सुपर हीरो की पिक्चर बनाई. Ali and Om, the best writers in the class, अली और ओम जो है वो क्लास के बेस्ट राइटर्स थे, were brought into the right and play placed on the picture. और उन दोनों को उस पिक्चर के बेस पे प्ले तैयार करने के लिए कहा गया. Once that was ready, Rishi began designing the set of the play. और सब कुछ जब तैयार हो गया, ऋषि ने स्टार्ट किया उस प्ले के स्टेज को डिजाइन करना, सेट को डिजाइन करना. ओ ऋषि, इज दिस शेड ऑफ ब्लू ऑल राइट? क्या ये ब्लू शेड सही है? नीलू कॉल, नीलू ने आवाज लगाई. ऋषि वॉज पेंटिंग द क्लासरूम डोर इन द सीनरी, बट ही रन टू हेल्प नीलू. वो सीनरी पेंटिंग कर रहा था, लेकिन जैसे ही नीलू ने आवाज लगाई तो वो नीलू की मदद करने के लिए दौड़ा. यानी कितना हेल्पफुल पर्सन था वो. परफेक्ट स्माइल, उसने स्माइल करते हुए बोला परफेक्ट. ऋषि, नफीसा, वाइल्ड, कैन यू हेल्प मी पेंट दिस?
उसने ऋषि नफीसा ने आवाज लगाई कि क्या तुम हमारी इसे पेंट करने में मदद करोगे। ऋषि showed her how to paint the faces of the children crowding the door of the classroom. ऋषि ने उन्हें दिखाया कि किस तरह से बच्चों के फेस को पेंट किया जाता है और किस तरह से उनकी भीड़ को दरवाजे पर बनाया जाता है। Right at the back of the crowd, he painted Mrs. Rajan. और जो स्टूडेंट्स बनाए थे दरवाजे पे, उसके जस्ट पीछे उन्होंने मिसेस राजन की पिक्चर बनाई। The face was tiny but wide smile. छोटा सा फेस था लेकिन स्माइल जो है वो बहुत वाइड थी, बहुत बड़ी स्माइल थी। And the short hair made it easy to identify the teacher. और उनके शॉर्ट हेयर जो मिसेस राजन के थे वो उन्हें पहचानने में बहुत ही हेल्पफुल थे, बहुत इजीली उनको पहचाना जा सकता था। He forgot all about it. वो सब चीजों के बारे में भूल गया था। Till the day everything was ready and Mrs. Rajan was invited to inspect it. और वो जब तक उसने सारा काम जो है वो तैयार नहीं कर लिया जो मिसेस राजन ने कहा था, और फिर उसके बाद उन्होंने मिसेस राजन को इनवाइट नहीं कर लिया उसको इंस्पेक्ट करने के लिए, उसको देखने के लिए। Then watching the teacher look at everything carefully, सब कुछ बहुत अच्छे से देखने के बाद ऋषि felt his heart being to thump. उसे लगा कि उसका हार्ट जो है बहुत तेजी से धड़क रहा है। What if Mrs. Rajan didn't like what he had done? अगर मिसेस राजन को पसंद नहीं आया जो उसने बनाया है। What if she thought it was silly? क्या वो ऐसा इसे सिली तो नहीं सोचेंगी? What if she caught sight of her own face and was annoyed with him? और शायद उन्हें जो उनका फेस मैंने क्लास के साथ बनाया है वो उसे भी इनकार कर दे, उन्हें वो चीज अच्छी ना लगे, देखकर उनको गुस्सा आ जाए। With a thumping heart and a sick feeling in his stomach, Rishi waited for the teacher to finish her inspection. और बहुत थम्पिंग हार्ट के साथ और बहुत सिक फीलिंग के साथ उसके पेट में गुड़गुड़ाहट हो रही थी और वो वेट कर रहा था कि टीचर अपना इंस्पेक्शन खत्म कर दे। Then she turned to him, फिर वो उसकी तरफ मुड़ी and said, Rishi, this is wonderful. क्या बोला उन्होंने कि बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा बनाया है तुमने। It's so realistic. And yet so full of fun. बहुत ही realistic है and full of fun है। I'm proud of you. मुझे तुम पर गर्व है। She began to clap. उसने clap करना start किया and one by one everyone joined until the room echoed with the sound of their appreciation. और एक के बाद एक स्टूडेंट भी उनको ज्वाइन करते गए और सब ने उसको अप्रिशिएट किया। Looking at the smile in the room, Rishi knew that his talent was truly being appreciated. और चारों तरफ कमरे में सारे स्टूडेंट्स के फेस पर स्माइल, टीचर के फेस पर स्माइल देखकर उसे ये लग गया था कि आज उसका टैलेंट जो है वो अप्रिशिएट किया जा रहा है। This was how the audience would clap on the school. और ऐसा ही होगा, ऑडियंस भी इसी तरह से स्कूल में उसके लिए क्लैप करेगी। This was how his parents would smile at him, proud and happy. और किस तरह से जैसे टीचर और स्टूडेंट्स स्माइल कर रहे हैं उसी तरह से उसके पेरेंट्स भी इसी तरह से स्माइल करेंगे और प्राउड फील करेंगे। But that was later. पर ये तो बाद में होगा। For now, Rishi was happy to listen the sweet sound of success. पर अभी ऋषि जो है बहुत खुश था अपनी स्वीट साउंड को सुनकर जो उसकी सक्सेस की थी। सो दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर। थैंक यू। हैव अ नाइस डे।